नमस्कार साथियों, मेरा नाम लोचन प्रसाद लाठिया है। रहने वाला किरोड़ी मलगर, जिला रायगढ़, छत्तीसगढ़ का निवासी हूँ। साथियों, एक हमारे पास और बहुत ही शानदार रिजल्ट आया है। चलिए जानते हैं। शक्ति से कितना किलोमीटर पड़ता है? 10 किलोमीटर। 10 किलोमीटर दूर एक सकर्रा नाम का गांव है। वहां पे हमने सर जी को हमारा काढ़ा रस दिया था। चलिए जानते हैं उनको क्या समस्या थी। सर बताएं सर। हाँ। आपका क्या नाम है? सोनाराम साहब। सोनाराम साहब कहाँ के रहने वाले हैं? सकर्रा। सकर्रा। सर आपको क्या का समस्या था? मोर कई किस्म के मोर बीमारी रही से, खांसी, कफ, लीवर खराबी, लीवर का खराबी। और ये सब दवाई मैं खाए ना पूरा खत्म हो गया। हाँ। और उस समस्या को, जैसे कि आपको खांसी था, कफ था, लीवर का समस्या था, उसको ठीक करने के लिए आपने कहाँ कहाँ इलाज करवाया? कई जगह गए हूँ मैं। रायपुर गए हैं, रायगढ़, रायपुर, खरसिया, वो अमली टिकरा छर्रा टांगर में। अच्छा, छर्रा टांगर साइड। हाँ। वहाँ से बहुत सारे जगह से आपने इलाज करवाए, लेकिन ठीक नहीं हुआ। उस समय आपका स्थिति कैसा था? भारी गंभीर, बहुत ही गंभीर स्थिति था, है ना? उसमें बचने का संभावना नहीं था, है ना? जैसे साथ पानी पीते हो तुरंत उल्टी हो जाए, खाना खाते हैं उल्टी हो जाए। चलिए ठीक है। जैसे साथियों, इनका समस्या हमको पता चला था हमारे एसलीपीएस का पास में। हमारा यहाँ का इम्यूनोडॉग, लिवोडॉग, कफ डॉग, पंचतुलसी लगातार इनको 3 महीना तक प्रयोग किए। 3 महीना तक लगातार आज हमारे यहाँ का काढ़ा रस को प्रयोग किए हैं। और 3 महीना प्रयोग करने के बाद जो इनका खांसी का, कफ का, लीवर का जो समस्या था, आज वो समस्या पूरी तरह से जड़ से खत्म हो चुका है साथियों। और इस काढ़ा रस के बारे में हमारे जो उधर देख रहे हैं उन साथियों लोगों को सर आप क्या कहना चाहेंगे, क्या संदेश देना चाहेंगे? बस वो सब लोग पूरा बीमारी खत्म हो गई। आपको पूरा बीमारी जड़ से खत्म हो गया। इससे खुश हैं? हाँ, बहुत खुश हैं। हाँ। चलिए साथियों, देख सकते हैं आज हमारे संजीव कुमार जी ने आज जो ये काढ़ा रस का निर्माण किए हैं, जो एक ऐसा स्थिति में थे जिनका बचने का संभावना ना के बराबर था, आज उनको एक नया जीवन प्रदान हुआ है ना सर? हाँ। है ना? तो बस इतना ही बोल के कंप्लीट करना चाहेंगे। धन्यवाद।